आइए गेट खोलिए। जी जी साहब जी। आइए मिस्त्री साहब। जी जी जी। ये गिरना का है इसमें। जी, जी। कितने पैसे लोगे? बस इसका 2 लाख रुपया ले लेंगे। 2 लाख? हाँ यार कुछ ज्यादा ही बता रहे हो। और इसमें भी टाइल लगाना है। जी जी। यार कुछ ठीके पे ज्यादा नहीं बता दिए। नहीं नहीं बहुत कम बोले हैं। चलो तो दिहाड़ी भी कर दो। साहब जी ठीके पे ज्यादा। चलो दिहाड़ी भी कर दो। दिहाड़ी पे साहब जी 3 बंदे हैं, थक जाते हैं। देखिए 3 मिस्त्री आया है। लगा दो। ठीक है कर देते हैं दिहाड़ी पे। चल लग जा, देख क्या रहा है, मसाला वसाला तो तैयार कर लो। रुको जरा सबर करो। 1 घंटे बाद, हो गया काम? जी जी हो गया चालू है चलो ठीक है। 2 घंटे, मिस्त्री साहब हुआ नहीं अभी तक जी काम? जी साहब जी, ये दिहाड़ी पे ऐसा ही काम होता है। 3 घंटे बाद, तो सारे फाइनल है। हाँ हाँ साहब जी ये पूरा फाइनल हो गया काम। पिता मार देते हैं, पैसे भी चाहिए ना काम।